जग्गा साहब अगर नाच कूद के तुसी ठीक होगे ने तो दुल्हन मेरी पे कर दी है इंतजार ते प्रेमी किसे लुंदा ते मेरी बरात ले चलो उत्थे। ओ प्रेमी यार ओ मैं तो कदों दा तैयार बैठा। ओ मेरी जेड़ी रन है ना इनू बड़ा नचन दा शौक। ओ वेखेगा ना गिद्धा पाया ते पौना घंटा नाल ढोल वाले नाल सानू नाल नचा ते मेरी तबीयत दी त्रेड़ी छड़ी ते मैं भी दो गेड़ियां पा लईयां। ओए अमल कर तेरी रन मैं मन्ना इंतजार करदी पई। ओए ओनू ले आना सारी जिंदगी ओने तेरे कोल ही रहना। ओ तैनू आवे किसे दी आई क्यों काला पिया खड़ा। ओ सानू शगन ते पूरे कर लैण दे। ओ मरे तेरी खातर असीं जलील होंदे खड़ोते आए। ओ भरजाई तेरी नचाई ने ओ दी जग्गे दा दोस्त भाई मैं आज नहीं नचना तो नचना कदों है। जो भी है जग्गा यार पर जल्दी करो। ओ मियां प्रेमी तेरे नाल मैनू घणी फिकर है क्योंकि 40-50 ढोर जिन्हां दा मैं कल्ला वारिस हां ते मैं इक्को एक मैं करना ते तेरा मैं जान चाड़ के ते जा माल दी भी करनी ओ भुखा वे डकिया खला। ओ चुटकी ए तेरी मोहब्बत है मेरे नाल के जेड़ा मेरी शादी विच तू आया है ए तेरी बड़ा बड़ी मेहरबानी है जनाब। वे मेरे भरावा ए केड़ा दिन नमदे नचन टप्पण वाले नित ते तैनू केड़ा साडे नचदियां दा वेल लमदा पे। बिल तो नहीं पे हुंदा पर मेरा दिल करदा है कि जल्दी जल्दी करो कि जेड़ा भी काम है आपकी जिम्मेदारी नाल करो। ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਪੈ ਜਿਹੜੀ ਕਸਰਾ ਨੱਚਣ ਦੀ ਰਹਿ ਗਈ ਨਾ ਆਪਾਂ ਜਾ ਕੇ ਕੁੜੀ ਦੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਨੱਚਣੀ ਸੈਂ। ओ मेरी बेगम कान खोल के मेरी गाल सुन ले। और कुड़ी वाले घर उत्थे मेरे आए होन शरीफ 3-4 तो उत्थे जा के मोर जोड़ जावी हाला शाबा उत्थे जाके ते नचना भी पवी तेरी तबीयत आके नहीं खड़ो सकनी ते सिर ते दुपट्टा ला के नची। जे तेरा दुपट्टा उत्थे लथा ते समझ ले मेरा हाल तुर लथा। नहीं जग्या मैं पागल है पर मैं ओथे में नचसा। हां बस शाबाश प्यो नु। ओ जग्या हुन चलिए कि किसे पीर आके अपनी कान ते थापना मारना भाजे चलो। हां चुटकी चलिए लाड़न तो पहले दंदल पैंदी पई है। प्रेमी सानू और भी प्रोग्राम है सानू मियां जल्दी फारग करो असि जाना नहीं है। मैं तो आप तेरे तो घना घबरा बैठा ये हवेली अगा टुरन ता। ओ मियां गाबर ना ओ तेरी गाबर में ला लेना आपा चलदे पे तू उठ ओ चल इब्राहिम दगा मार। मेरी बहन तेन पता है अपनी मां भी कहनी ते अपना प्यो भी को नहीं होर कोई अपना बहन भिरा नहीं सिर्फ आपा बस दो बहन भिरा है ते बस तई पहले ते आखिरी शादी यही इस तो अलावा तेरी कोई शादी नहीं होनी। ओ जी हो जावे कबूल करे मेरी बहन कबूल करे। नहीं पाऊ मैं तेरा सिर पहले नहीं ना थले निवाया ते मैं हुण भी नहीं निवाउंदी तू जिथे मैनू देंदा पिया ना मेरी डोली उत्थे जासी ते जनाजा भी उत्थे ही आसे। ओ मेरी बहन एक 3 वारे मैं वेख चुकिया जिथे तेनू देना ओथू तू वापस मोड़ इत्थे घर आ जानी है। ए हुण पाऊ अल्लाह दे वास हैगी इहदे विच मेरा तो कोई गुनाह नहीं है सोहणे रब ने जो करनी होनी ते ओ ही है ना। सोहनी गल कीते मेरी बहन पर इत्थे हुण निभा करें। भरावा मैं तो पहले भी तेरे सामने निभा करनी इहदे विच मेरा तो कोई गुनाह नहीं। आ बरात आ गई तू तैयार? मैं तैयार ही हूं।
ਬਾਹ ਜਾ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ। ਓਏ ਅਸੀਂ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬਾਨਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਤੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਕੇ ਬਾ। धुर कुत्ता ने तो मेरे को बकवास पे करना। ओ तेन पता नहीं मैं भैन पे देना। ਓ ਕਾਲੇ ਕੁੰਨੇ ਭੈਣ ਇਹਨੂੰ ਪੇ ਦੇਣਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੇ ਦੇਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਬਾਨ ਮਾਰਦਾ ਖਲੋਤਾ ਹੈ। इन्हों पे देना, इसको वट्टा ना भरा। इन मैं लाती ने खुदा वास्ते पे देना। अब बाउला क्या ये अगर महसूस ना करें ते कई बैठे पीछे और बहन मैं लेनी, मैं भी अल्लाह वास्ते लेनी है। था कुत्ते वेख ते कुत्ते दा बिस्तरा वेख। ओ जिथों प्यार शुरू होंदा उत्थे तो खत्म हो जाना मुकालिया लख लाना पे। ओए मैं चंगा भला बंदा, मेरी शान है गुस्ताखी करदा पिया। ओ तेरी शान है केड़ी जेड़ा मैं गुस्ताखी पे करना? वापिस ते कुत्ते ਉਹ ਬਹੁਤ ਜੱਗਿਆ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਪੈ ਕਰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਆਣਾ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਬਰਾਤ ਆਪਾਂ ਵਾਪਸੀ ਲੈ ਚਲੀਏ। ਹਾਂ ਹਾਂ ਓ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰਾਵਾਂ ਇੱਥੇ ਤੇ ਬਿੱਜ਼ਤ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ। ਓ ਮੈਂ ਲੱਭਾਂ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਲੰਗੜੀ ਤੇ ਲੱਭ ਵੀ ਲਵਾਂ। ਬੜਾ ਜੱਗਾ ਕਿਉਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ? ਭਲਾ ਐਡਾ ਸੋਹਣਾ ਗੱਭਰੂ ਹੈਗਾ, ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਅੰਨੀ ਲੂਲੀ ਲੈ ਕੇ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਓ ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲੋਂ ਪਿਆ ਨਾ ਓ ਜੀ ਅਜੇ ਕੋ ਭਰਾ ਕੁੜੀ ਦਾ ਨਿਕਲਿਆ ਖੜਾ ਇਹੋ ਜੀ ਕੁੜੀ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਇਹ ਤਾਂ ਲੰਗੜੀ ਲੂਲੀ ਚੰਗੀ ਆਈ। ओके मतलब है तेरा ओ जग्गे ओ प्रेमी ने समझा लो मेरे घर है कि तो बदमाशी पे करदा मां दे वाछा चेर चढ़सा। ਇਹਦੀਆਂ ਵਾਛਾ ਚਿਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੈਨੂੰ ਮੇਰਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਊ ਸੀ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਜਿਗਰੀ ਯਾਰ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਮਨੇ ਸਭ ਬਾਦ ਕਾਲਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਮਨੇ ਬਣਵਾ ਉਹ ਸ਼ਿਕਾਰਨ ਕੁੱਤੇ ਆ ਕੇ ਉਹ ਚੋਰੇ ਉਹ ਕਿਨੇ ਗਈਏ ਉਹ ਰਾ ਫਾਕਾ ओ मेरी बहन क्या ओ मेरी बहन ओ मेरी बहन कोई बीमार ओ कुत्ता दे बच्चे उन्हें छोड़ दे ओ मेरी बहन छोड़ दे क्या ओ जग्गिया ओ इन्हें मां बहन नहीं हो देनी इंदा सिर इंज जिवें पतीला हुंदा। ਓ ਪਤੀਲਾ ਤੇਰਾ ਵੀ ਉਸੇ ਪਤੀਲੇ ਦੇ ਥੱਲੇ ਵਰਗਾ ਮੂੰਹ ਹੈ। ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਘਰੇ ਸਦਾ ਦਾ ਬਿੱਜ਼ਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਉਹ ਸਾਡੇ ਹੱਥੀ ਬੱਕੀ ਪੈ ਗਿਆ। ਉਹ ਕੌਣ ਸਾਡੇ ਦੇ ਬੱਕੀ ਪਵੀ ਆ ਬਣਵਈਆ ਦੇ ਬੱਕੀ ਤੇ ਨਾ ਪਵੀ ਆ। वाह भाई वाह ओए हुण तैनू बड़े दुख लगे खड़े ने ओ तैनू बड़े मनाख लगे खड़े ने। ओ लड़ाई तो तुसा शुरू कीती है मैं नहीं कीती, मैं तो बहन देवन वास्ते ही खड़ोता ते बाकी रह की गल तैनू जेड़ा मनोख है तो भाई आप दी चदे। ओ धो धो ओ रेचा ओ मैनू पै गया कुत्तिया। ओ बाबा मेरियां तां पहले ही परनी गईयां। ओ जिंदे नाल मैं परनेणे आए ना ओ तुहाडे लाड़े साहब नाल ओ तां नस गया ते हुण मत परनेणे ही काई नहीं। हां हां